अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है सब खुश होंगे, खुश रहें, बात रहें, हैप्पी रहें, दुआ में रखें याद। हमारे चैनल पर खुश आमदीद। चलें, मॉर्निंग का आगाज़ हो चुका है। आज का व्लॉग शुरू करेंगे। आज का व्लॉग मैंने अल्लाह ताला के बरकतों वाले नाम से शुरू कर लिया है। तो नमाज़ फजर हो चुकी है, हमने नमाज़ पढ़ी, इस्तिग़फ़ार पढ़ा, तस्बीह की, तो कर ली किचन में एंट्री। तो किचन में एंट्री करते जी मैंने एक तरफ तो रखे थे अंडे, तो दूसरी तरफ अंडे बॉयल रखे होते, दूसरी तरफ मैंने दूध बॉयल रखा होता। मैंने कहा चलो जी दूध तो बॉयल हो गया, तो चलो फटाफट चाय रख लेते हैं। मज़ेदार किस्म की यम्मी टेस्टी। आज मौसम भी कितना ज़बरदस्त था ना, हवा चल रही थी, बारिश हो रही थी, धीमी धीमी मूसलाधार बारिश हो रही। 3-4 दिन हो गए बारिश हो रही है ना लगातार। मौसम बहुत ज़बरदस्त हो गया। अब तो रात को ना ठंडी लगना शुरू हो जाती है। अब फिर हमने क्या किया, पहले आधे बच्चे ऊपर सोते थे, आधे नीचे, लेकिन आज ना सारे बच्चे नीचे सोए। कैरे के ऊपर है ना बहुत ठंडी लग रही थी, तो खिड़की वगैरह ओपन की होती है ना, बड़ा ज़बरदस्त होता है कि ताज़ा ताज़ा हवा आती है इंसान को। तो चलो जी बुढ़े ना, मौसम बहुत ही ज़बरदस्त था। बारिश हो रही थी, हवा चल रही थी, ठंडा ठंडा मौसम। ऐसे मौसम में ना बनता है कि गार्डन हो ना, तो उसमें बैठ के नाश्ता करें। तो दरख्त लगे हों, पौधे लगे हों, तो बीच में एक चेयर और टेबल लगा हो, तो बंदा ना भी लगा तो चाय बिछा के शुरू हो जाए। लेकिन बारिश की वजह से गीला हो गया ना, तो चेयर टेबल लगी हो तो बंदा मज़े से बैठ के ना नाश्ता करे। तो फिर नाश्ता करने का जो मज़ा आता है ना, वो अलग ही होता है। तो बहुत ज़बरदस्त लगता है, सुकून मिलता है इंसान को। तो चलिए जी, अल्लाह मियाँ सबको ना सुकून और खुशहाली की ज़िंदगी दे, सारे सुकून से रहें और मौसम का एंजॉय करें। और हम भी बहुत मौसम का एंजॉय कर रहे हैं। तो साथ साथ जी रात में ऐसा मसला हो गया, तो रात 8 बजे तो चलो जी मोटर जी ने मुआयना कर दी। मोटर जी के पता नहीं बैरिंग पे वो फेल हो गई, क्या होगी मुझे तो कहना भी नहीं आता। तो चलो जी हमने कहा चलो जी, मैंने ना तो काम करते करते खाना बनाते बनाते सारा पानी भी फिनिश कर दिया। जब मैंने चलाई, मैंने कहा चलो जी मोटर चलाओ, पानी भरे, थोड़े से बर्तन भी रहते थे वो भी रह गए। कहा चलो जी पहाड़िया नया स्यापा। मियाँ पुआड़ा नया स्यापा शुरू हो गया। क्या कर सकते हैं भाई, ऐसे ही होता है। पता नहीं अचानक ही ना कोई ना कोई मसला खड़ा हो जाता है। यानी कि ना बजट तो ख़राब होना ही होता है हर हफ्ते। तो जैसे सोचे ना थोड़ी सी बचत कर लेंगे, कोई ना कोई ना मसला शुरू हो जाता है। तो रात में हमारे मोटर का मसला शुरू हो गया। फिर चलो जी क्या करना था क्या किया, फिर भी उसी ने बिजली वाले को बुलाया, उसे चेक करवाया उसने जी। रात सेट की करते करते उसने ना 11 बजे लगा दी। मैंने कहा चलो शुक्र है, बारिश भी हो रही है, बंदा किससे पानी ले क्या करे, साथ वाला को भी बेचारों को सुबह सुबह या रात को परेशान करे। तो चलिए मोटर हमारी सही होगी, हमने मोटर सही की, तो फिर आराम से ना मोटर भरी, तो फिर सुकून से सोए। तो इस तरह करते करते हमें ना रात के 12-1 बज गया, और जैसे 1 बजे बारिश हुई शुरू हो गई। फिर मैंने मानो को उठाया, मैंने ना सारे ना हम वो शटर पे ना वो डालते होते हैं कपड़ा, प्लास्टिक डालते, तो मैंने उठा दिया। मैंने कहा ठंडी ठंडी हवा आएगी, लेकिन क्या हवा लेनी थी रात को। फिर जब बारिश हुई, फिर हम नींद में उठ के ना, मैं तो उठी हुई थी, मानो कि मैंने नीचे था। मैंने कहा चलो हाँ जाके ना हम ग्रिल पे ना कपड़ा डाल के आते हैं, प्लास्टिक डाल के आते। फिर हम गए रात जाके प्लास्टिक डाल के, तो फिर नीचे आए, तो फिर सारी फिर मोटर शोटर बंद की, फ्रिज बंद की। अभी हमने ऐसे किया तो लाइट बंद हो गई। मोटर बंद की थी, वो फ्रिज तो चलती रहती, तो जब लाइट बंद हो गई फिर मैं उठी, फ्रिज बंद कर दी। तो फिर रात ना ऐसे ही चली है, अफरा तफरी में गुजर गई सारी रात कि कभी फ्रिज बंद कर दो, कभी मोटर बंद कर दो, कभी लाइटें बंद कर दो, कभी लाइटें बंद कर दो। 3-4 दफ़ा मैंने फ्रिज चलाई, 3-4 दफ़ा फ्रिज बंद की। मैंने कहा सही है मसला, आज तो रात मेरा लगता है फ्रिज बंद करने और ऑन करने में गुजरना नहीं है। तो चलिए जी क्या कर सकते हैं, मौसम अच्छा भी है, एंजॉयमेंट भी है, साथ साथ टेंशन भी है। टेंशन नहीं होती जब लाइट बंद करते हैं, उन्हें भी मसला होता है कि पता नहीं क्या मसला होगा बिजली बारिश की वजह से, तो उन्होंने लाइट बार बार बंद करे थे, बार बार चला रहे थे। तो चलो जी फिर क्या कर सकते हैं, ऐसे करके हमने रात गुजारी ज़बरदस्त किस्म की। जागनी सोनी करके कभी सो रहे, कभी जाग रहे, कभी कुछ कर रहे हैं। तो चलो जी बड़ी जो एक है ना, जब तेज़ बारिश और आती है ना, फिर मुझे नींद भी नहीं आती, फिर मेरी करवट इधर उधर उधर हो रही होती है। तो चलो जी अच्छा मैंने क्या ना मोटर देखनी होती है, हमारी मोटर बाहर लगी हुई ना, तो इसलिए मसला बनता है। तो चले जी मेरा ख्याल जब घर बनाए ना मोटर अंदर ही कर लेनी चाहिए, मोटर बाहर नहीं लगानी चाहिए, बहुत सर दर्द बनती है। तो चले जी ज़बरदस्त किस्म क्या है ना, आज ये मेरा 2 दिन का व्लॉग गया। तो फिर है ना बच्चों का प्रोग्राम बन गया आज ना सिंपल खाना है, मैंने कहा सही। तो सिंपल खाने में फिर हमने बनाए जी मज़ेदार किस्म के मसर और साथ के बॉयल चावल। तो फिर मसर और चावल बॉयल हों तो फिर मज़ा ही अलग होता है।
तो चले जी, प्रेशर की सीटी सूटी तो मैंने लगाई नहीं थी, वैसे ही हमने पकाए थे, तो बहुत मज़े के बन गए थे, ज़बरदस्त किस्म के। तो चले जी, फिर बच्चों के प्रोग्राम बन गए। आज बच्चों का प्रोग्राम बन गया जी, हम खाएंगे फ्राइज़। तो रेगुलर काम है जी, फ्राइज़ ना बने तो घर में मज़ा नहीं आता। फिलहाल उसी में फ्राइज़ खाने थे, तो साथ बड़ी बेटी ने मैंगो मंगवाए थे, वो कह रही थी मैंने ना मैंगो का मिल्क शेक लिया, तो उसी में से मैंगो का मिल्क शेक ला दिया। तो चले जी, मैंगो ला दी तो मिल्क शेक हमारा रात को बनाएंगे। तो चले, साथ साथ मैंने ना मसा चावल रखे थे, तो साथ ही मैंने ना फ्राइज़ बना ली थी फिलहाल की। ये काम बहुत ज़रूरी होता है। चावल बॉयल करके मैंने साइड पे रखे थे, फिर उसके ऊपर फ्राइज़ बना दी। तो फ्राइज़ पे फिर है ना, फ्राइज़ की मैंने रेसिपी डाली हुई है, तो सारे स्पाइस वगैरह डाल के धनिया पुदीने की चटनी डाल दे, अगर धनिया पुदीना हो तो वैसे डाल दे काट के, ज़बरदस्त किस्म का मज़ेदार किस्म की फ्राइज़ बनती है। खाएंगे तो खाते रह जाएंगे। बीच में लहसुन अदरक की पेस्ट डालते हैं, फिर तो साथ धनिया पुदीना डालते, जीरा डाले, चिली फ्लेक्स डाले, नमक डाले, हल्दी डालें, तो हो सके तो वो नहीं होता क्या कहते हैं, कबाब मसाला डाल दें या कौरमा मसाला डाल दें, एक चम्मच लाजमी डालें, उससे तो ज़बरदस्त किस्म के आपके फ्राइज़ बनेंगे ना, तो खाएंगे तो खाते रह जाएंगे। तो अगर आप फूड पांडा पे काम करें या कुछ काम करें तो उसमें बना कर देखें, फिर लोगों को आपकी डिमांड ही बढ़ जानी है। लोगों ने कहना कि ये हमें मसाला फ्राइज़ ही चाहिए। तो ये मसाला फ्राइज़ है, मीन मसाला फ्राइज़, इसमें ना धनिया पुदीने की खुशबू बहुत ज़बरदस्त आती है। पुदीना हो तो वो डालें, नहीं हो तो धनिया पुदीने की चटनी बना के घर में तो अक्सर पड़ी होती है, वो डाल दी थोड़ी सी। तो फिर उसके बाद मैंने फ्राइज़ बनाए, फ्राइज़ बनाने के बाद फिर बुला लें तो मसाला फ्राइज़ खाने थे, बुला उसी में सादा फ्राइज़ खाने थे, फिर उसी के लिए सादा फ्राइज़ रेडी किए। तो चलो जी, इसी तरह हमारा काम चलता रहता है। खाना बना लो, लंच बना लो, डिनर बना लो, ब्रेकफास्ट बना लो, इसी में चलते चलिए। मस्त ज़बरदस्त किस्म के रेडी हो गए। तो साथ फ्राइज़ बन रहे थे, साथ हमने लगाना था मसरों का तड़का, उसके लिए मैंने ना ज़बरदस्त किस्म के लहसुन काटा, ऊपर से फिर मैंने उसमें ज़ीरा डाला, तो गरम मसाला हाँ मना मैं मसरों के ऊपर छिड़क के ऊपर से फिर मैं तड़का लगाती हूँ, बड़ा ज़बरदस्त किस्म। चलें जी, ये हमारा दूसरे दिन का व्लॉग है। दूसरे दिन बच्चों का प्रोग्राम बन गया जी, बीफ कढ़ाई खाएंगे और साथ बनाएंगे रोटियां, ज़बरदस्त किस्म की मज़ेदार किस्म की बनेंगी। तो मैंने तकरीबन आधा किलो बीफ लिया, उसमें हमने चारी बनाने थे, चानी बीफ कढ़ाई, मज़ेदार किस्म के मसालेदार चटपटी चटखारी बनाए ना, बनाइएगा, खाइएगा, फीडबैक लाजमी दीजिएगा कि आपको कैसी लगी। तो चलिए, जिसमें हमने डाला आधा किलो गोश्त, बोनलेस गोश्त है, हड्डी वाला नहीं लिया मैंने, तो उसमें हमने डाला जी एक पाव के करीब प्याज, क्योंकि मैंने मसाला बनाना है तो इसलिए मैंने ज़्यादा डाला। तो दही मिला नहीं था, नहीं तो फिर दही डाल देना, तो इसलिए फिर मैंने थोड़ा सा प्याज ज़्यादा डाला। उसमें फिर 2 तगड़े छिलके टमाटर डालेंगे, 4-5 सबूत मिर्चें डालेंगे, अदरक लहसुन की पेस्ट डालेंगे, 1 बड़ी इलायची डालेंगे, 1 चम्मच ज़ीरे की डालेंगे, खुशबू मसाले की 1 चुटकी डालेंगे। तो इसे हम ना पानी डालेंगे हस्ब ज़रूरत, इसे हम पकने के लिए ना प्रेशर को चूल्हे पे रख देंगे एक साइड पे। तो बारिशें हो रही हैं धड़ाधड़ मसलाधार, तो मज़ेदार किस्म का मौसम, खुशबू सुहाना सुहाना ज़बरदस्त किस्म का मौसम बना हुआ था। तो मौसम के साथ साथ जी, फिर मौसम बारिश वाला हो, बारिश हो रही हो, हवाएँ चल रही हों, आंधी आ रही हो, तो फिर पकोड़े ना बने तो बच्चे तो ये तो कभी छोड़ नहीं सकते ना। जैसे ही ज़रा सी भी बूंदाबांदी हो तो बच्चे कहते हैं कि चले जी ले मम्मा, सारी मम्मा है ना उठ के पकोड़े बना दें हमें। तो साथ बनेगी मसाले वाली फ्राइज़ और साथ बनेंगे ज़बरदस्त किस्म के पकोड़े। पकोड़ों में हमने डाले मेथी, आलू डाले मैंने, प्याज डाला, सब्ज़ मिर्चें डाली, साजी सब्ज़ धनिया डाला, पुदीना डाला, फिर इसमें हमने डालनी जी मेथी डालेंगे, नार डाला डालेंगे, सूखा धनिया डालेंगे, नमक हस्ब ज़रूरत डालें, हल्दी डालने से ना पकौड़ों का कलर ज़बरदस्त हो जाता है, तो वो डालेंगे। तो फिर अच्छी तरह से हल्का हल्का सा पानी डालेंगे, उसका बैटर बना देंगे। बैटर बना के मैंने साइड पे कर दिया, तो दोनों फ्राई बारी बारी रेडी करनी है ना, तो एक तरफ गोश्त पक ही जाएगा तो दूसरी तरफ मैंने ऐसे कर देना है। तो चलिए जी, लेजीपन चढ़ा हुआ, प्रेशर मैंने सही नहीं कराया। तो चलिए जी, अब इस पे ना मैंने फ्राई बनानी है, सादी फ्राई, उसका भी मैंने रेडी करके रख दिया। तो चल तो नहीं, मसाला फ्राइज़ बनानी है। तो चलो जी, हमारे पकौड़ों का सामान हो गया रेडी, बैटर बन गया अच्छा ज़बरदस्त किस्म का। तो दूसरी तरफ हमारे गोश्त रेडी हो रहा है, साथ साथ हमने बर्तन वॉश कर लेने हैं। तो काम होता है ना, पिट्टों से पिट्टी काम ही चल रहे होते हैं, पता ही नहीं चलता कर क्या रहे हैं। जब करके फारग होते हैं ना, फिर ही समझ आती है क्या क्या किया तो क्या क्या नहीं किया और क्या रह गया। कोशिश तो यही होती है किचन में से ना निकलने से पहले सारा काम ना फिनिश हो जाए, ए टू जेड, कोई भी काम ना रहे। चलिए, चूल्हे का फ्लेम ऑन कर लिया हमने, पैन गरम कर लिया, पैन गरम करने के बाद उसमें ना फटाफट हमने ऑयल डाला। जब पैन गरम होना, फिर ऑयल भी फटाफट स्पीड स्पीड हो ना गरम हो जाता है।
तो चलो जी, अब इसमें हमने पकौड़े डाल देने, बड़े ज़बरदस्त किस्म का बैटर बना हुआ है, पकने से पहले खुशबू आ रही है। तो चलिए जी, इसमें हमने ना बारी बारी एक स्पून ले लेना, उसकी मदद से डाल लें, आप हाथ से डालते तो हाथ से डाल लें। तो मैंने एक चम्मच ले ली, चम्मच की मदद से ना एक जैसे बनाऊँगी, एक शेप पे, एक मकदार में। तो चलिए जी, मैंने ना सारे बारी बारी चम्मच की मदद से ना पकौड़े सारे इसमें बैटर जो है ना पकौड़ों के शेप में डाल देना। तो डाल के हमने पकने के लिए रख देना। तो उसी तरह मैंने आटा गूँथ लेना है, बर्तन धो लेने, किचन वॉश कर देना, पे नीट एंड क्लीन कर लेनी है। तो काम करते करते हमें तकरीबन रात के 8 बज गए थे। तो उसके बाद हमारी मोटर का मसला बन गया। तो मोटर बर्तन धो रही थी ना, तो फिर एक दो पतीलियाँ मेरी रह गई, देचकियाँ वगैरह पतीलियाँ जो भी कहते हैं, तो मोटर ख़राब हो गई। तो चलो जी, मोटर चल रही थी, वो लेकिन पानी नहीं आ रहा था। मैंने कहा चलो जी, मसला खड़ा हो गया, अब क्या बनेगा। तो चलो जी, फिर वो आपको जैसा कि बताया कि उसी ने बिजली वाला बुलाया, तो फिर हमें मोटर सीख रहे। साथ साथ जी बच्चों ने ना बैठ के फटाफट जैसे जैसे मैं बनाती हूँ, मैंने कहा साथ साथ ही खा लो। तो मैं अपना किचन में रख ली, मैंने उधर ही साथ साथ पकाएगी, साथ साथ खाएगी, बड़ा मज़ा आता है ऐसा खाने में। गर्मा गर्म पकौड़े खा रहे हो, मसालेदार चटपटे चरखारेदार। तो अगर हम इसमें ना धनिया पुदीना और मेथी डाल देते हैं, तो फिर यानी कि गैस उसका मसला नहीं बनता, हजम हो जाते बंदे को। तो साथ ही चाहे बीच में ना डालें, साथ ही धनिया पुदीने की चटनी ले लें, तो मज़ेदार किस्म के हमने पकौड़े रेडी करके खाने। बारिश के मौसम में पकौड़े हों, साथ चाय हो, धनिया पुदीने की चटनी हो, केचप मायोनीज़ हो, तो फिर वाह-वाही हो जाती है। फिर तो है ना, जैसे बंदा सेलिब्रेट नहीं करता, पार्टी-शार्टी करता है, वैसे पकौड़े की पार्टी हो जाती है। तो इन्होंने चाय तो नहीं मैंने बनाई, क्योंकि मैंने कुकिंग शुरू की हुई थी, साथ सारा खाना भी पकना था। तो फिर इन्होंने साथ कोल्ड ड्रिंक ठंडी करके ना साथ पकौड़े खाए, साथ ना मसाला फ्राइज़ बनाई थी, मैंने वो खाई। मैंने ज़्यादा नहीं बनाई, मैंने कहा थोड़ी-थोड़ी यूज़ कर लो ना, ताकि फिर बाद में खाना भी तो खाना है ना। तो इसलिए मैंने ना एक बोल ही बनाया था, तो उसमें सबने ना मिल बाँट के खा लिया। मिल बाँट के खाने में भी अलग ही मज़ा आता है, जब मिल बाँट के खाते हैं ना, तो बहुत सुकून मिलता है। और है ना, इसमें प्यार मोहब्बत भी बढ़ता है, जब सारे इकट्ठे एक ही आप बोल बनाए ना, डोंगा बनाए, प्लेट बनाए, ट्रे बनाए, तो उसमें सारे एक-एक उठा रहे हैं ना, तो कितना सुकून मिलता है कि सारे मिलके इकट्ठे खा रहे हैं, इकट्ठे बैठे, इकट्ठे हल्ला-गुल्ला करे। तो साथ ही एक बोतल रख ली उन्होंने, साथ ही उन्होंने पकौड़े खाए, सबने मिल के इकट्ठे। तो साथ-साथ बोतल कोल्ड ड्रिंक ली, सबने बड़ा मज़ा एन्जॉय किया मौसम को। साथ-साथ मैं कुकिंग कर रही थी, बच्चों ने एन्जॉय किया, मैं तो किचन में कुकिंग कर रही थी। तो चलिए जी, आजकल है ना थोड़ा सुकून हो गया हुआ है। खाना पकाते हुए इतनी गर्मी नहीं लगती, नहीं तो पहले तो ऐसे होता था जैसे ना हम चूल्हे पे खाना नहीं पका रहे, अपने बोडियों पे पका रहे हैं, बोडियों में हीट हो जाती थी। तो देखिए जी, बारी बारी मैं निकालती जा रही, तो बच्चों को देती जा रही कि आप साथ साथ खाई तो एंजॉय करी तो। तो साथ साथ मैंने ना एक तरफ आटा रखा हुआ, बर्तन रखे हुए, सारा काम ही ना ए टू ज़ेड फटाफट हमने सारा कर लेना है। तो इसी तरह काम चलता है। तो जब बारिश होती है ना, काम और बढ़ जाता है, फिर वो ना जो गीला हो जाता है, पानी आ जाता है और छतें वगैरह गीली हो जाती हैं। तो हमारे तो ना ऊपर फ्लोर पे भी हमें चेक करना पड़ता है कि बर्तन में पानी खड़ा हो गया, कोई रौला तो नहीं पड़ गया। तो चलिए जी, इसी तरह होता है। चलो जी, खाना खुना पक गया, तो फिर बाद में मैंने ना सबके लिए एक-एक रोटी बनाई सबके लिए। तो 2-3 एक्स्ट्रा बना ली, मैंने कहा जैसे भूख लगी होंगी ना, फिर खा लें। तो वही हुआ ना, फिर जैसे कि मोटर से चलाते-चलाते में रात के 12 बज गए। 11 बजे तो मोटर से ही, साढ़े 11 फिर भर-भूर के बंद-बुंद करके फिर बैठे। तो चलो जी, बाकी जो बर्तन रह गए थे वो मैंने साथ-साथ वॉश किए। नीट एंड क्लीन करते गए, मैंने कहा सारा ना किचन नीट एंड क्लीन हो जाना चाहिए। तो सोने से पहले ना मैंने सोने से पहले कि जब तक मैं किचन में खड़ी रहती हूँ, अपनी देर धोती रहती हूँ, ताकि अच्छी तरह नीट एंड क्लीन हो जाए। बाकी फिर बाद में देखी जाएगी। वीडियो देखते थे चैनल को सब्सक्राइब किया करें, लाइक किया करें, कमेंट्स किया करें, वीडियो फुल वॉच किया करें। बहुत मेहनत होती है और आपका